आज मैं बना रही हूँ राजस्थानी मलाई प्याज की सब्जी। ये हमारे यहाँ गर्मियों में ज्यादा बनाई जाती है। सबसे पहले दही में लाल मिर्च पाउडर, नमक, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और अच्छे से फेंट लेना है। अब इसमें सरसों का तेल लेंगे क्योंकि इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तेल गर्म होने के बाद राई, जीरा और लहसुन पेस्ट डालकर भूनेंगे। फिर थोड़ी सी हरी मिर्च और गैस को लो फ्लेम पर करके दही मिक्सर डाल देंगे और 2 से 3 मिनट के लिए चलाते रहेंगे। अब इसमें प्याज डाल देंगे और मिक्स करके ढक्कन लगा देंगे। प्याज को अच्छी तरह पका लेना है। फिर इसमें मलाई और ऊपर से हरा धनिया डालकर मिला लेंगे। बस तैयार है हमारी गर्मा गर्म राजस्थानी मलाई प्याज की सब्जी।